Welcome back. I am Naveen Kumar Singh and you are watching Technical Skill Classes. दोस्तों, मैं आज इस वीडियो में टी की ध्वनि के बारे में यानी कि टी के उच्चारण के बारे में बात करने वाला हूं। उससे पहले मैं चाहता हूं कि जो भी मेरे नए व्यूअर होंगे वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन होगा, उसे क्लिक कर देंगे। उसके बगल में बेल आइकन होगा, उसे भी क्लिक कर देंगे, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो दोस्तों चलते हैं और टी का उच्चारण देखते हैं। दोस्तों हम लोग जानते हैं प्रोनाउंसिएशन ऑफ टी यानी कि टी का प्रमुख उच्चारण ट होता है। यानी कि टी का प्रमुख उच्चारण जहां भी टी यूज होगा शब्द में, वर्ड में, उसका उच्चारण ट होगा। परंतु स्थितिवश, लेकिन कहीं कहीं ऐसा भी सिचुएशन आता है जहां इसका उच्चारण श, च, थ और द भी होता है। तो चलते हैं, पहला पॉइंट देखते हैं, टी का उच्चारण ट। जैसे टी मीन्स चाय, कैट मीन्स बिल्ली, और डर्टी मीन्स गंदा। यहां टी का उच्चारण ट हो रहा है। अब टी का उच्चारण श कब होता है, यानी कि श यानी कि तालाब में श कब होता है? जब टी के बाद आई ए दिया हो, जब टी के बाद आई ई दिया हो, और जब टी के बाद आई ओ दिया हो। यानी कि शब्द में, वर्ड में टी के बाद अगर आई ए आए, आई ई आए और आई ओ आए तो उसका उच्चारण श होता है। जैसे आई ए, देखिए यहाँ इनिशियल यानी कि टी के बाद आई ए आया, इसलिए इसका उच्चारण हुआ श, हस्ताक्षर। उसके बाद है पार्शल यानी कि पक्षपाती, यानी कि टी के बाद आई ए आया, इसका मतलब हुआ श। फिर आई, यहाँ पेशेंट मीन्स रोगी। अब यहाँ पेशेंट यानी कि टी के बाद क्या है, आई ई है, इसलिए इसका उच्चारण क्या हुआ, श हो गया। उसके बाद है रेशो मीन्स अनुपात। यहाँ टी के बाद आयु आया, इसलिए इसका उच्चारण श हो गया। फिर आयु, अब देखिए यहाँ पोर्शन यानी कि क्या हुआ, टी के बाद आई ओ आया, इसका हो गया श मीन्स भाग। उसके बाद है प्रमोशन यानी पदोन्नति, यानी कि टी के बाद आई ओ आया तो हो गया प्रमोशन। अब दोस्तों टी का उच्चारण च कब होता है, तो देखते हैं। अगर शब्द में टी के बाद यू आर ई दिया हो, यानी कि यू आर ई आए तो उसका उच्चारण च हो जाता है। जैसे नेचर मीन्स प्रकृति, टी के बाद यू आर ई आया यानी कि नेचर प्रकृति। उसके बाद है पिक्चर, यहां भी टी के बाद यू आर आया यानी कि पिक्चर यानी कि तस्वीर। कभी कभी एस के बाद यानी कि वर्ड में, शब्द में एस के बाद अगर टी आई ओ एन आता हो तो उसका भी उच्चारण च हो जाता है। इसका भी उच्चारण च और इसका भी उच्चारण च। जैसे क्वेश्चन मीन्स प्रश्न, यहाँ क्या है, क्यू यू ई एस टी आई ओ एन है, टी के बाद आई ओ एन आया, इसलिए इसका उच्चारण यहाँ च हो गया। फिर चौथा, जब टी के बाद एच आए, यानी कि वर्ड में, शब्द में टी के बाद एच आए तो उसका द भी उच्चारण होता है और थ भी होता है। टी का उच्चारण द भी होता है और थ भी होता है। और यह, इसका कोई ऐसा विशेष रूल नहीं है। आपको इसके जो रूट, जो जब डिक्शनरी में ये रूट, डिक्शनरी में जो इस वर्ड को जब स्थान दिया जाता है उस समय इसका जो उच्चारण है डिसाइड किया जाता है। यानी कि दिस मीन्स यह, दैट मीन्स वो। फिर थ यानी कि अब यहाँ थ हो गया, टी एच का हो गया थिक मीन्स घना, थिन मीन्स पतला। तो यहाँ टी का उच्चारण, टी के बाद एच आया तो उसका उच्चारण द भी होगा और थ भी होगा। कभी कभी टी एच का उच्चारण ट की तरह होता है। जैसे टेम्स नदी का नाम आपने सुना होगा, उसका इंग्लिश होता है, यानी जो स्पेलिंग है THAMES, यानी कि टेम्स मीन्स नदी का नाम। उसके बाद है THOMAS यानी टॉमस, किसी व्यक्ति का नाम।
तो दोस्तों आपने देखा कि ट के प्रमुख उच्चारण ट, टी के प्रमुख उच्चारण ट होते हैं, लेकिन स्थितिवश इसका उच्चारण श, च, थ, द हो जाते हैं। तो दोस्तों अब मैं समझता हूं कि आपको अब टी के उच्चारण में कोई डाउट नहीं होगा। दोस्तों अगर वीडियो अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे, ज्यादा से ज्यादा लोग इसका लाभ उठाएं, और जो भी मेरे नए व्यूअर होंगे वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, और दोस्त कमेंट जरूर करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग टेक्निकल स्किल क्लासेस।